أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما صدر محترم معزز علماء کرام برادران اسلام مجھے جس عنوان کے تحت کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں اس کو آپ نے سنا کہ مقام حدیث پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مرتبہ کیا ہے اس کا مقام کیا ہے اس عنوان کے تحت دو باتیں میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا سب سے پہلی بات کہ حدیث کس کو کہتے ہیں اور دوسری بات شریعت اسلامیہ میں حدیث کا مقام اور مرتبہ کیا ہے تو سب سے پہلی جو بات ہے حدیث پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال آپ کی باتیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال آپ کے کام اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریرات کہ کسی صحابی کو آپ نے کوئی کام کرتے ہوئے دیکھا ہو اور منع نہ کیا ہو روکا نہ ہو ان تین چیزوں کے مجموعے کو حدیث کہا جاتا ہے آپ کی باتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال کام اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریرات کہ کسی صحابی کو آپ نے کوئی کام کرتے ہوئے دیکھا اور آپ نے منع نہ کیا اس کی کچھ مثالیں ہم لے لیتے ہیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں آپ کے اقوال جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا امرتکم بامر فاتوا منہ ما استطعتم واذا نہیتکم عن شیء فاجتنبوه ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اذا امرتکم بامر جب میں تم کو کسی بات کے کرنے کا حکم دوں جب میں تمہیں کوئی بات کوئی کام کرنے کے لیے کہوں تو اللہ نے جتنی تمہیں طاقت دی ہو استطاعت عطا کی ہو طاقت کے مطابق اس کام کو انجام دو اور جب میں کسی چیز سے تمہیں منع کروں روک دوں تو اس سے رک جاؤ یہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے کہ آپ نے جب کسی کام کے کرنے کا حکم دیا ہو یا حکم دیں تو اس کو بجا لانا اور جس چیز سے آپ نے منع کیا روک دیا اس سے رک جانا دوسری مثال اللہ کے نبی علیہ السلام کی حدیث قولی کی آپ کی باتیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا علیکم بسنتی
وسنت الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا, آپ نے کہا کہ مسلمانوں علیکم بسنتی, تم میری سنت کو مضبوطی سے تھام لینا, مضبوطی سے پکڑ لینا, اور خلفاء راشدین کی سنت کو مضبوطی سے پکڑے رہنا. تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس حدیث میں ہمیں یہ کہہ کر حکم دیا کہ ہم آپ کی سنت کو مضبوطی سے تھام لیں, مضبوطی سے پکڑ لیں. یہ حدیث تقریری ہے, حدیث قولی ہے. حدیث عملی یعنی اللہ کے نبی علیہ السلام نے کوئی کام کیا, آپ نے کوئی کام کیا اور امت کو تعلیم دی کہ جیسے آپ نے کیا ویسے کریں, جیسے آپ نے انجام دیا ویسے انجام دیں. اس کی مثال کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا کی, نماز کا طریقہ آپ نے سکھایا کہ عملی طور پر نماز کیسے ادا کرنی ہے, کیسے پڑھنی ہے. اس کے بعد آپ نے فرمایا صلو, کہ مسلمانوں نماز ویسے پڑھو, کما رأیتمونی اصلی, جیسے تم نے مجھے نماز ادا کرتے ہوئے دیکھا ہے. آپ نے عملی طور پر طریقہ بتا دیا, سکھا دیا, جیسے کہ صحیح بخاری کی روایت ہے کہ نبی علیہ السلام نماز ادا کرتے کہ تو جب آپ تکبیر تحریمہ کہتے تو اپنے ہاتھوں کو کندھوں کے برابر اٹھاتے, جب رکوع میں جاتے اپنے ہاتھوں کو کندھوں کے برابر اٹھاتے, اور رکوع سے سر اٹھاتے تو اپنے ہاتھوں کو کندھوں کے برابر اٹھاتے, اور دو رکعت نماز سے فارغ ہوتے تیسری رکعت کے لیے آپ کھڑے ہوتے تو اپنے ہاتھوں کو کندھوں تک اٹھاتے. تو یہ حدیث ہے عملی, کہ آپ نے عمل کر کے طریقہ بتا دیا اور کہا صلو, کہ مسلمانوں نماز ویسے پڑھو جیسے تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. ایک اور مثال, نبی علیہ السلام نے حج کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے حج کر کے فرمایا, کہا خذوا عنی مناسککم, کہ میں ایسے حج کر رہا ہوں, تم مجھ سے حج کا طریقہ سیکھ لو, معلوم کر لو کہ کیسے حج کیا جاتا ہے, کیسے حج کرنا ہے. نبی علیہ السلام نے طریقہ سکھا دیا اور اسی طریقے کے مطابق صحابہ نے حج کیا, وہی طریقہ اپنایا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ طواف کرتے حجر اسود کا بوسہ دیتے, اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ حجر اسود کا بوسہ دینے کے بعد کہنے لگے یا حجر انی لاعلم انک حجر, کہ اے پتھر مجھے معلوم ہے کہ تو ایک پتھر ہے, لا تضر ولا تنفع, تیرے اندر نقصان اور نفع پہنچانے کی صلاحیت نہیں, اگر میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے بوسہ دیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو میں کبھی بوسہ نہ دیتا, کبھی تجھے چومتا نہیں. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھے بوسہ دیا ہے, آپ کی اتباع میں, آپ کی اقتداء میں میں تجھے بوسہ دے رہا ہوں. تو یہ حدیث عملی, اللہ کے نبی علیہ السلام نے جیسے کیا ہے ویسے ہمیں کرنا ہے, ویسے ہمیں انجام دینا ہے. ایک اور مثال لے لیتے ہیں, صحیح بخاری کی روایت ہے, ابو وائل شقیق بن سلمہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں مسجد حرام میں شیبہ ابن عثمان کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا, مسجد حرام میں تھا, شیبہ ابن عثمان بھی وہاں بیٹھے ہوئے تھے. تو شیبہ ابن عثمان کہنے لگے کہ جلس اندی عمر مجلس کا منی, شیبہ ابن عثمان شقیق ابن سلمہ سے کہتے ہیں کہ جیسے تم میرے بغل میں میرے بازو میں آج بیٹھے ہوئے ہو ایک مرتبہ ویسے ہی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ بیٹھے ہوئے تھے. اس موقع پر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, کہا کہ لقد حممت اللہ عدا فیہا سفرا
वला बैदा इल्ला कसमतुहा बैनल मुस्लिमीन, कि मैं इरादा कर रहा हूं, मैं सोच रहा हूं कि काबतुल्ला में जितनी सोने और चांदी की चीजें आई हैं उन सारी चीजों को मुसलमानों में तकसीम कर दूं, मुसलमानों में बांट दूं। जितनी चीजें हैं सोने और चांदी की काबतुल्ला में पाई जाती हैं सबको मैं तकसीम करने का इरादा करता हूं। और आप जानते हैं कि लोग अल्लाह के घर के लिए बहुत सारी चीजें खर्च किया करते थे, दिया करते थे, तो बहुत सारी सोने और चांदी की चीजें जमा हो गई थी। तो उमर फारूक रजी अल्लाह तआला उन्होंने फरमाया कि मैंने इरादा किया है कि मैं सोने और चांदी की सारी चीजें लोगों में तकसीम कर दूं, बांट दूं। तो शैबा इब्ने उस्मान रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि मा अंत बिफाइल, आप ऐसा नहीं कर सकते और आपको ऐसे नहीं करना चाहिए। उमर फारूक रजी अल्लाह तआला उन्होंने सवाल किया, पूछा कि मैं ऐसा क्यों ना करूं, क्यों तकसीम ना करूं, ऐसा क्यों नहीं कर सकता? कहा इसलिए कि आपसे पहले प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में काबतुल्ला में सोने और चांदी की चीजें थी लेकिन आपने तकसीम नहीं किया। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में सोने और चांदी की चीजें थी, उन्होंने भी तकसीम नहीं किया। वो जब तकसीम नहीं किए तो आप भी तकसीम करने के मजाज नहीं है। ये बात सुनकर उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, कहा कि हाँ मुझे उनकी इत्तेवा करनी चाहिए, उनकी पैरवी करनी चाहिए, उन्हीं के रास्ते पर मुझे चलना चाहिए, इसलिए कि वो दोनों मेरे लिए नमूना हैं, उस्वा हैं और मैं उनके उस्वे को तर्क नहीं कर सकता। तो नबी अलैहिस्सलाम ने अमली तौर पर अफ़आल के जरिए बता दिया कि काबतुल्ला की सोने और चांदी की चीजें तकसीम नहीं की जाएंगी, बांटी नहीं जाएंगी, और उसी पर उमर फारूक रजी अल्लाह तआला बरकरार रहे। ये मिसाल है, मिसाल फेली की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो काम आपने किए वो हम ही करने हैं, और जिस काम को आपने नहीं किया उससे रुक जाना है। उसके बाद आइए मिसाल तकरीरी कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने किसी को कोई काम करते हुए देखा हो और आपने मना ना किया, ना रोका हो। बहुत सारी मिसालें। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि दस्तरखान पर मैं बैठा हुआ था, नबी अलैहिस्सलाम के साथ घोड़पोड़ गोह का गोश्त आपके दस्तरखान पर था, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम मक्के में बकसरत ये गोश्त न होने की वजह से उसका इस्तेमाल नहीं किया करते थे, आपकी तबीयत उसको इस्तेमाल करने पर आमादा नहीं थी, तो इसलिए दस्तरखान पर होने के बावजूद आपने उसको इस्तेमाल नहीं किया। लेकिन खालिद इब्ने वलीद रजी अल्लाह तआला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठकर उस गोश्त का इस्तेमाल करते थे, कर रहे थे, और आपने मना नहीं किया। तो इसी से उलमा ने इस्तदलाल किया कि घोड़पोड़ का गोश्त जायज है, हलाल है। अगर हराम होता तो नबी अलैहिस्सलाम मना कर देते, रोक देते, और आपके दस्तरखान बैठकर कोई हराम गोश्त इस्तेमाल नहीं किया जा सकता था। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की तकरीर की यह मिसाल है। तो गोया के मालूम यह हुआ कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की जो हदीस है वो या तो आपकी बातें हैं, या तो आपके काम हैं, या किसी सहाबी को किसी काम को करते देखकर आपने मना न किया, या तो आपकी तकरीर है। इसको हदीस कहा जाता है। और अहले हदीस के पास सहाबा ताबईन अतबाए ताबईन हत्ता के अइम्मा अरबा मौजूदा दौर तक हदीस और सुन्नत में कोई फर्क नहीं। बहुत सारे मुसलमान हदीस और सुन्नत में फर्क करने की कोशिश करते हैं कि हदीस पर अमल नहीं किया जाएगा, सुन्नत पर अमल किया जाएगा। मेरे दोस्तों, आप हदीस की किताबें उठाकर देख लें, अइम्मा के माबैन सहाबा के दरमियान हदीस और सुन्नत में कोई फर्क नहीं पाया जाता था। हदीस भी उसी को कहते हैं, सुन्नत भी उसी को कहते हैं। अइम्मा हदीस ने जो तारीफात हदीस की लिखी है वही तारीफ सुन्नत की भी है। हदीस और सुन्नत की तारीफ में हत्ता के अइम्मा अरबा के पास भी,
अइम्मा अरबा के पास भी हदीस और सुन्नत में कोई फर्क नहीं है, तफरीक नहीं किया करते थे। अब आइए हदीस की तारीफ के बाद कि हदीस किसको कहते हैं, हदीस का मकाम क्या है, हदीस का मर्तबा क्या है, उसका दर्जा क्या है। अगर हम हदीस का दर्जा मालूम करना चाहें, मकाम मालूम करना चाहें, एक जुमले में अगर कोई मुसलमान समझना चाहे कि हदीस का मकाम और मर्तबा क्या है, जैसे कुरान अल्लाह का पैगाम है, अल्लाह की वही है, वैसे ही प्यारी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी अल्लाह की वही है, ये भी अल्लाह की तरफ से नाजिल होने वाली चीज है कुरान मजीद, और हदीस भी अल्लाह की तरफ से नाजिल होने वाली वही है। दलील क्या है, कुरान मजीद की आयत करीमा तहवील क़िबला के सिलसिले में सब मुसलमान जानते हैं प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से मदीना हिजरत करके आए तो 16 या 17 माह तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मक़दिस की तरफ रुक करके नमाज पढ़ते थे। बाद में अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम की ख्वाहिश पर काबतुल्ला को आपका क़िबला बनाया, काबतुल्ला को क़िबला बनाने का हुक्म नाज़िल हुआ। यहाँ दो चीज़ें, एक बैतुल मक़दिस की तरफ रुक करके नमाज पढ़ना और दूसरा हुक्म काबतुल्ला की तरफ रुक करके नमाज अदा करना। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, कुरान में आप तलाश कर लें, एक का हुक्म पाया जाता है, दूसरे का कहीं हुक्म नहीं है। कौन सा, काबतुल्ला की तरफ रुक करके नमाज अदा करने का हुक्म मौजूद है, लेकिन बैतुल मक़दिस की तरफ रुक करके नमाज अदा करने का हुक्म किसी आयत में नहीं पाया जाता, कहीं भी आपको नहीं मिलेगा। तो क्या नबी अलैहिस्सलाम 16 या 17 माह तक अल्लाह के हुक्म के बगैर बैतुल मक़दिस की तरफ रुक करके नमाज अदा कर रहे थे, बैतुल मक़दिस की तरफ रुक करके नमाज अदा कर रहे थे? जाहिर सी बात है, कोई मुसलमान ये नहीं कहेगा कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मक़दिस की तरफ रुक करके जो नमाज अदा कर रहे थे वो अल्लाह की वही के बगैर या अल्लाह के हुक्म के बगैर था, कोई मुसलमान नहीं कहेगा। जाहिर सी बात है, कुरान में अगर उसका तज़किरा नहीं है तो नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत में उसका तज़किरा है कि ये वही सुन्नत से, अल्लाह ताला ने सुन्नत के जरिए आपको मालूम कराया कि आप बैतुल मक़दिस की तरफ रुक करके नमाज अदा करें। तो गोया के दोनों जो हुक्म है अल्लाह की तरफ से, एक कुरान के जरिए आपको मालूम हुआ और दूसरा सुन्नत के जरिए आपको मालूम कराया गया कि सुन्नत ये है बैतुल मक़दिस की तरफ आप रुक करके नमाज अदा करें। यह हुक्म पहले था, अल्लाह के हुक्म के जरिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज अदा कर रहे थे। जब दूसरा हुक्म आ गया तो बैतुल मक़दिस की तरफ आपने रुक करने के बजाय काबतुल्लाह की तरफ अपना रुख फेर लिया। ये पहली मिसाल कि वही सुन्नत भी अल्लाह की वही है, अल्लाह का पैगाम है, जैसा कि कुरान मजीद अल्लाह की वही है, अल्लाह का पैगाम है। दूसरी मिसाल कि सुन्नत अल्लाह की वही है, अल्लाह का पैगाम है। कुरान मजीद में यहूदियों के साथ नबी अलैहिस्सलाम की जो जंगें हुई, उस जंग में यहूदी किले में कैद हो गए थे, तो उस वक़्त बागात को जलाया गया और कुछ बागात को छोड़ दिया गया। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में उसकी तरफ इशारा किया, मा क़तअ्तुम मिन लीनतिन أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله, कि जिन दरख्तों को तुमने काट दिया और जिन दरख्तों को तुमने छोड़ दिया, दोनों किसके हुक्म से, فبإذن الله, अल्लाह की इजाजत से, अल्लाह के हुक्म से। और पूरे कुरान मजीद में अल्लाह का यह हुक्म आप तलाश कर लें, कहीं आपको अल्लाह का यह हुक्म नजर नहीं आएगा। तो गोया के काटने का, बाकी रहने का जो हुक्म है वो सुन्नत के जरिए आपको मालूम कराया गया कि आप चाहें तो काट दें, आप चाहें तो छोड़ दें। तो सुन्नत के जरिए नबी अलैहिस्सलाम पर अल्लाह की तरफ से वही नाजिल की गई, वही उतारी गई। इसी तरीके से कुरान मजीद की आयत करीमा वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा या इल्ला वही यूहा,
प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बात करते हैं, आपका बात करना ये हदीस है। दीन के बारे में गुफ्तगू करना, बोलना, ये प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वमा यंतिकु अनिल हवा, अपनी ख्वाहिशात से प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुफ्तगू नहीं करते। इन हुआ इल्ला वही यूहा, ये अल्लाह की वही होती है, अल्लाह का पैगाम होता है, वही की बुनियाद पर आप गुफ्तगू करते हैं, वही की बुनियाद पर आप बोलते हैं। अब्दुल्लाह इब्ने अमर इब्ने आस रजी अल्लाह तआला अन्हुमा की रिवायत है, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुनते तो वो लिख लेते, तहरीर कर लेते, नोट कर लेते। कुरैश के कुछ लोगों ने मना किया कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बसा औकात गुस्से में गुफ्तगू करते हैं, कहीं गुस्से में कोई गलत बात आपके ज़बान से निकल ना जाए, इसलिए हर बात को नोट ना करो, ना लिखो। मना कर दिया, रोक दिया। अब्दुल्लाह इब्ने अमर इब्ने आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, कहा कि कुरैश के कुछ लोगों ने आपकी हदीसें लिखने से मना कर दिया, रोक दिया। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उक्तुब, तुम लिखो, तुम तहरीर करो, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, मा यखरुज मिन्हु इल्लल हक, मेरी ज़बान से सिर्फ हक निकलता है, सच निकलता है, हक अदा होता है, मेरी ज़बान से हक के अलावा कोई और बात नहीं निकलती। इसीलिए उलमा ने कहा कि दीन के मामले में आपकी ज़बान से अदा होने वाला हर लफ्ज़ अल्लाह का पैगाम है, अल्लाह की वही है, आप मासूम अनिल खता हैं। दीन के मामले में आपसे कोई गलती नहीं हो सकती, कोई गलत बात आपकी ज़बान से नहीं निकल सकती। क्यों? इसलिए कि रब्बुल आलमीन की वही है, अल्लाह का पैगाम है, और अल्लाह का पैगाम कभी गलत नहीं हो सकता। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, हदीस का मकाम क्या है, हदीस का मर्तबा क्या है, हमने समझ लिया कि हदीस अल्लाह का पैगाम है, हदीस रब्बुल आलमीन की वही है। जब अल्लाह रब्बुल आलमीन की वही है तो किसी भी मुसलमान के लिए जायज नहीं कि हदीस आने के बाद उसकी मुखालफत करे, उसको छोड़ दे, तर्क कर दे, चाहे कोई हीला कोई बहाना अपना ले, उसको तर्क करना जायज नहीं। और आप जानते हैं मुसलमानों का इस पर इजमा है, मुसलमानों का इस पर इजमा है, इत्तेफाक है, सहाबा का इत्तेफाक है, तबईन का इत्तेफाक है, अइम्मा अरबा का इत्तेफाक है। और इस इत्तेफाक को नकल किया किसने? इमाम शाफी रहिमहुल्ला ने नकल किया। वो कहते हैं इमाम शाफी रहिमहुल्ला, अजमा अल मुस्लिमून, मुसलमानों का इस बात पर इत्तेफाक है, इजमा है। और आप जानते हैं कि जैसे कुरान हमारे लिए दलील है, वैसे ही हदीस दलील है, वैसे ही सुन्नत दलील है, वैसे ही इजमा दलील है। कुरान हमारे लिए दलील है, हदीस हमारे लिए दलील है, इजमा हमारे लिए दलील है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला तजतमे उम्मती अला दलाला, मेरी उम्मत कभी गुमराही पर जमा नहीं हो सकती, गुमराही पर इकट्ठी नहीं हो सकती, कभी मेरी उम्मत गुमराही पर इकट्ठी नहीं होगी। तो मुसलमानों का इजमा है इस बात पर कि हदीस आ जाने के बाद, सुन्नत मालूम हो जाने के बाद, किसी कौल की वजह से हदीस को तर्क नहीं किया जाएगा, नहीं छोड़ा जाएगा। अगर कोई छोड़ता है, डर है कि कहीं अल्लाह का अजाब ना आ जाए, बिना किसी उज्र के हदीस पर अमल करने को तर्क करता है, छोड़ता है, अल्लाह का अजाब उस पर नाजिल हो सकता है, उतर सकता है। मिसाल इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला नुमा की रिवायत है, वो कहते हैं तमता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जे तमत्तो किया, हज्जे तमत्तो किया, और वह इब्न सुबैर इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला नुमा के पास थे। वो फरमाते हैं कि अबू बकर और उमर रजी अल्लाह तआला नुमा इससे मना करते थे, रोकते थे, हज्जे तमत्तो से मना किया करते थे, रोकते थे। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला नुमा ने फरमाया अराकुम, मुझे डर है, मुझे खदशा है कि कहीं तुम बर्बाद ना हो जाओ, कहीं तुम
हलाक ना हो जाओ। मैं प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुना रहा हूं, आपकी बात पेश कर रहा हूं, आपका अमल तुम्हारे सामने रख रहा हूं, और तुम कहते हो कि अबू बकर और उमर रजी अल्लाह तआला नुमा ने मना किया, उन्होंने रोका। इब्ने बाज रहिमहुल्ला इस हदीस को नकल करने के बाद फरमाते हैं, कहते हैं कि अगर प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस और सुन्नत की मुखालफत में अबू बकर और उमर रजी अल्लाह तआला अनुमा के कौल पर अमल करने से उम्मत तबाह हो सकती है, तो अबू बकर और उमर के अलावा किसी और की बात को लेकर हदीस को तर्क कर दिया जाए, छोड़ दिया जाए, तो क्या उस उम्मत पर अल्लाह का अजाब नाजिल नहीं होगा? अल्लाह का अजाब नहीं उतरेगा? मेरे दोस्तों, हदीस का मकाम और मर्तबा यह है कि अगर कोई इंसान हदीस पर अमल ना करे, हदीस की मुखालफत करते हुए अपना कोई अमल बनाता है, अल्लाह उसके अमल को कबूल नहीं करेगा। वो अमल ना काबिल कबूल है, वो अमल ना काबिल कबूल है, मरदूद है। आप जानते हैं ईद उल अज़हा के मौके पर जानवर ज़बह किया जाता है। जानवर कब ज़बह किया जाता है? नमाज से फारिग होने के बाद, नमाज से पहले ही नहीं, नमाज से फारिग होने के बाद कुर्बानियाँ पेश की जाती हैं, जानवर ज़बह किया जाता है। अगर कोई नमाज ईद से पहले अपना जानवर ज़बह कर ले तो अल्लाह ताला कुर्बानी का सवाब उसको अता नहीं करेगा, कुर्बानी का सवाब नहीं मिलेगा। क्यों? सुन्नत के मुखालफत की है, सुन्नत के मुखालफत करने की वजह से। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा देते हुए देखते हैं कि किसी ने नमाज ईद से पहले अपनी कुर्बानी के जानवर को ज़बह कर लिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया, पूछा कि किसने ज़बह किया? अबू बुरदा इब्ने नय्यार रज़ियल्लाहु तआला खड़े हुए कहा कि पड़ोसी ईद के लिए आ रहे थे, मैंने समझा कि उनके लिए गोश्त का इंतजाम हो जाएगा, गोश्त पहुंचा दूंगा। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया नमाज ईद से पहले तुमने ज़बह किया है, तुम्हारी कुर्बानी नहीं हुई, कुर्बानी नहीं होगी, सवाब नहीं मिलेगा। मेरे दोस्तों, सुन्नत के खिलाफ कोई अमल करता है अल्लाह कबूल नहीं करेगा। सुन्नत के मुताबिक अमल होना जरूरी है, सुन्नत के मुताबिक अमल होना जरूरी है। और याद रखें, अइम्मा अरबा अपने मुत्तबईन को सुन्नत की तालीम दिया करते थे, सुन्नत की तरगीब दिया करते थे। इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्ला उनसे सवाल किया गया, पूछा गया कि दलील क्या है, हुज्जत क्या है? कहा अल्लाह की किताब दलील है, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत आ जाए। फअल रासी वल ऐनैन, मैं अपने सर और आंखों पर रखता हूं, सर और आंखों पर रखता हूं, हुज्जत है, दलील है। रफुल यदैन की हदीस इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्ला के सामने पढ़कर सुनाई गई, खामोशी इख्तियार किया। हदीस के सामने कभी किसी इमाम ने जबान दराजी नहीं की, कभी एतराज नहीं किया, कभी अमल करने के लिए बहाना नहीं तलाश किया। इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्ला के सामने हदीस रफुल यदैन पढ़कर सुनाई गई तो आपने खामोशी इख्तियार की। जब हदीस आ जाती अइम्मा सरे तस्लीम खम कर दिया करते थे। इमाम शाफी रहिमहुल्ला के पास किसी साहिल ने कोई सवाल किया, इमाम शाफी रहिमहुल्ला ने उसके जवाब में हदीस बयान की, हदीस नकल की, तो किसी ने सवाल किया अतकुलु बिही या अबा अब्दुल्ला, ऐ अबा अब्दुल्ला क्या तुम भी इस मसले को मानते हो, तस्लीम करते हो, हदीस के मुताबिक फतवा देते हो? इमाम शाफी रहिमहुल्ला का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया, गुस्से में कहने लगे क्या तुम मुझे ईसाई समझते हो, क्या तुमने मुझे ईसाई समझ लिया है, क्या तुमने कभी मुझे चर्च से निकलते हुए देखा है, या राहिबों की तरह कोई सलीब मुझे लटकाए हुए देखा है? ये उनका काम है, किसी मुसलमान का ये शेवान नहीं हो सकता कि हदीस सुनने के बाद उसकी मुखालफत कर, हदीस सुनने के बाद उसको छोड़ दे। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, दो तीन मिनट में आखिरी बात मैं करूंगा कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब कोई हदीस आती है, बहुत से मुसलमान ये समझते हैं कि हदीस की मुखालफत करने वालों पर इनकार नहीं किया जाएगा।
क्यों उम्मत में इख्तलाफ होगा, उम्मत में इंतशार होगा, फला चीज होगी, फला चीज होगी, बहुत से बहाने बनाए जाते हैं। मेरे दोस्तों, सहाबा ने छोटी छोटी बातों पर हदीस की मुखालफत करने पर इनकार किया। दो मिसालें बयान करूंगा। पहली मिसाल, अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला नुमा ने नबी अलैहिस्सलाम के हदीस बयान की कि अल्लाह की बंदियां औरतें अगर मसाजिद में जाने के लिए इजाज़त मांगे, इजाज़त तलब करें, तो तुम उनको ना रोको, मना ना करो। उनके बेटे बिलाल इब्ने अब्दुल्लाह वो फरमाते हैं कि अल्लाह की कसम हम उन्हें रोकेंगे। अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला नुमा गुस्से में आ गए और बहुत बुरा भला कहा, बहुत बुरा भला कहा। रावी का बयान है कि हमने नहीं देखा अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला नुमा को कभी इतना बुरा भला किसी और मौके पर कहा हो, इतना बुरा भला कहा। अब्दुल्लाह इब्ने मुगफ्फल रज़ी अल्लाह तआला बैठे हुए थे, भतीजा उनका कंकरियों से निशाना ले रहा था। कहा कि नबी अलैहिस्सलाम ने कंकरियों को निशाने के जरिए फेंकने से मना कर दिया, रोक दिया, ना फेंको। लेकिन बाज नहीं आया, बराबर कंकरियां फेंकता रहा, मना करने के बावजूद, हदीस सुनाने के बावजूद। अब्दुल्लाह इब्ने मुगफ्फल रजी अल्लाह तआला जिंदगी भर अपने भतीजे से बात नहीं की, गुफ्तगू नहीं की, तर्क कलाम किया सिर्फ एक हदीस की मुखालफत करने की वजह से। आज हमने हदीस की मुखालफत को आसान समझ लिया है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सहाबा सुनते कांप जाते, रोकते खड़े हो जाते, उनके जबान गंग हो जाती, बयान करते हुए डर और खौफ महसूस करता होता। बल्कि मालिक इब्ने अनस रहिमहुल्ला का यह अमल था कि मालिक इब्ने अनस इमाम दारुल हिजरा प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बयान करने से पहले बेहतरीन लिबास पहनते, खुशबू का इस्तेमाल करते, तादीम और वकार के साथ आते। कभी हदीस बयान करते हुए उनकी महफिल में किसी की जुरात नहीं होती कि हंसी मजाक करे, इतनी तौकीर, इतनी इज्जत प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस की किया करते थे। इसीलिए हम मुसलमानों को चाहिए कि हदीस के मकाम और मर्तबे को समझें। ये प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपने बात नहीं, अल्लाह की वही है। अगर हम मुखालफत करते हैं तो गोया के रब्बुल आलमीन की वही की मुखालफत कर रहे हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को कुरान और सुन्नत की अहमियत को समझने और उन दोनों के मुताबिक अपनी जिंदगी को संवारने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला जब तक जिंदा रखे ईमान और इस्लाम पर जिंदा रखे, मौत दे तो अल्लाह तौहीद और ईमान पर मौत अता फरमाए, हसन खात्मा अल्लाह ताला नसीब फरमाए, जन्नत में जगह दे, जहन्नम और कब्र के अदाब से महफूज रखे। आमीन। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।